इसकी टांगे दिखने में पतली लेकिन ताकत ऐसी कि एक ही किक में सांप की रीढ़ तोड़ दे। जहरीला कोबरा फन फैलाए तो ये पीछे नहीं हटता, सीधा सर पर वार करता है। इसकी लात की स्पीड इतनी तेज होती है कि इंसान पलक झपकाए उससे पहले ये 2-3 वार कर चुका होता है। एक वार और जहरीला शिकारी भी ढेर। ये अपने पैरों से शिकार को कुचलता है, बार बार मारता है जब तक हर हरकत बंद ना हो जाए। जब ये अपने पंख फैलाकर उड़ता है तो शाही लगता है, लेकिन असली खौफ तब शुरू होता है जब ये जमीन पर उतरता है। ये पक्षी नहीं, चलता फिरता एग्जीक्यूशनर है, क्योंकि इसके सामने जहर भी बेसर हो जाता है। लाइक करो, शेयर करो, कमेंट में बताओ अगला शिकार कौन।